हेलो गाइज, मेरा नाम है सतीश और आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में फिर से एक बार स्वागत है गाइज। फर्स्ट ऑफ ऑल सॉरी, मैं बहुत दिनों से इसमें कंटिन्यू वीडियो नहीं डाल रहा हूँ क्योंकि मेरा जो शेड्यूल है, जॉब का शेड्यूल बहुत ही ख़राब है और सुबह से लेकर रात हो जाता है, इसलिए मैं कंटिन्यू वीडियो आप लोगों को नहीं दे पाता हूँ। इसके लिए वेरी वेरी सॉरी। तो गाइज आपके इस वीडियो में आपको छोटी सी ट्रिक के बारे में बताने वाला हूँ। यदि आप रेडमी के फ़ोन यूज़ करते हैं तो आपके लिए ये बहुत ही यूज़फुल होगा। बहुत सारे ऐसे कंज्यूमर को ऐसा प्रॉब्लम होता होगा कि आपको जो फ़ोन होता है ये कुछ दिनों बाद, 1 साल 6 महीने बाद इसका साउंड जो होता है बहुत ही ज़्यादा कम हो जाता है। जगह इसका वॉल्यूम होता है, या तो आप मल्टीमीडिया यूज़ करें या फिर कॉलिंग में यूज़ करें, तो आपका जो साउंड का एक्सपीरियंस होता है बहुत ही स्लो हो जाता है और आपको लगता है कि नहीं स्पीकर ख़राब हो गया है, या फिर कुछ डस्ट वगैरह इसमें अंदर में चले जाते हैं, जो कि आप कभी कभी बेड में फ़ोन रखते हैं, सोफ़ा में फ़ोन रखते हैं, जिसके कारण से इसके जो होल होता है उसको पार्टिकल्स में डस्ट वगैरह चले जाते हैं, कोई डस्ट वगैरह चले जाते हैं इसके अंदर में। तो उसको एक सॉल्व करने के लिए आपको इसी फ़ोन में ही ऐसा फीचर दिया हुआ है जो मैक्सिमम डस्ट को दूर कर देती है। आपको हो सके तो पता होगा, बहुत सारे लोगों को नहीं पता है। तो नहीं पता तो गाइस वीडियो लास्ट तक देखिए और ये प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाने वाला है। आप ट्राई एक बार जरूर कीजिएगा। मगर रेडमी के फ़ोन में है, अदर फ़ोन में है कि नहीं है वो मुझे नहीं पता। रेडमी के फ़ोन में आपको जो MI UI होता है उसमें आपको एक खास फीचर दिया हुआ होता है, जिसके कारण से आप इसको डस्ट पार्टिकल को आप बहुत ही अच्छी तरह से रिमूव कर सकते हैं और बिना कुछ भी ऑब्जेक्ट इसमें टच किए हुए थे। इस फ़ोन में ही ऐसा सिस्टम दिया हुआ रहता है। तो आइए इसको जानते हैं। तो गाइज इसको यूज़ करने के लिए सबसे पहले आपको जो है सेटिंग्स में जाना होगा। देखिए सेटिंग्स में आप गए, सेटिंग्स में जाके आपको एडिशनल सेटिंग होगा। देखिए आपका नीचे में यहाँ पर एडिशनल सेटिंग में जाएंगे। एडिशनल सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पर देखिए क्लियर स्पीकर करके लिखा होगा। यहाँ पर देखिए ऑप्शन एक होगा, ये क्लियर स्पीकर, और जैसे ही इसको ऑन करेंगे एक इस तरह का साउंड आएगा। और ये साउंड आपको सिर्फ इसलिए आता है क्योंकि ये जो पार्टिकल्स होते हैं, मेरा देखिए ऊपर नीचे दोनों स्पीकर ग्रिल है, तो ये स्पीकर ग्रिल से वो जो डस्ट पार्टिकल होता है वो दूर हो जाता है। इस तरह से वाइब्रेट करती है और साउंड आउटपुट कर देती है, तो ये मैक्सिमम डस्ट को दूर कर देती है। तो ये MI UI का फीचर में दिया हुआ है। बहुत सारे लोगों को हो सके जानकारी है, बहुत सारे लोगों को नहीं पता है। यदि गाइस आपको पहले से पता था तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो ये आप कम से कम दिन में एक बार या फिर हफ्ते में एक बार कर सकते हैं। जो आपको डस्ट पार्टिकल्स है आपको ईजिली क्लीन कर देगी, आपको बिना कुछ ऑब्जेक्ट इसको टच किए हुए। तो ये MI UI के फंक्शन में होता है। ये 30 सेकंड तक ये साउंड बजता है, जिस दौरान वो लगभग सब डस्ट पार्टिकल दूर हो जाते हैं। तो गाइस इस फीचर के बारे में अगर यदि आपको पहले से पता था तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, और नहीं पता था तो अच्छा लगे तो एक बार लाइक जरूर कर दीजिएगा। चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट करें, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए। मुझे मेरे सोशल मीडिया अकाउंट में फॉलो कर सकते हैं, सारे का लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा। और मिलते हैं कुछ नई और एक्साइटिंग वीडियो के साथ, कोई नई टेक्नोलॉजी की बात करते हैं। तब तक के लिए गुड बाय, सी यू इन नेक्स्ट वीडियो।